Hello students, today I am going to start with India's foreign policy, and today we will discuss the relations of India with United States. Starting from the very beginning, you know that during the Cold War, starting from our independence in 1947, there were not so good relations with United States, as United States has made Pakistan a central treaty organization, and India was not happy with it because Pakistan was one of the rival of India from the very beginning. In 1961, India became the founding members of non-aligned movement, and it has not joined any of the power bloc, neither United States of America nor USSR. So that is why there were not cordial relations with United States from the very beginning. Non-aligned movement ke under, India kisi bhi power block ko join nahi karta hai, aur Cold War power play mein na to wo USSR ka saath deta hai, aur na hi United States ka. It became neutral from both the sides, and moreover, from independence, Soviet Union ki taraf se, India was having good relations, strategic or military relations, Soviet Union ke saath India developed karta hai, and that was quite good relations to counter Pakistan. Pakistan ka mukabla karne ke liye 1971 ki war mein Pakistan, China aur United States ek saath milkar aate hain. So that is why India signed a treaty of 20 years, treaty of friendship with USSR in 1971. That was against the will of United States, and it showed that, it portrayed that India is tilting towards USSR or Russia. USSR ki taraf thoda sa India tilt kar jata hai, aur treaty of friendship 20 years ke liye 1971 mein wo join kar leta hai. After the disintegration in the liberalization as it started in 1991 under the prime ministership of P.V. Narasimha Rao, there were two changes in the world history. 1991 mein Soviet Union ki disintegration ho jati hai aur ek unipolar world emerge kar jata hai. Moreover, liberalization ki policy ke under, jo ki power boost P.V. Narasimha Rao dwara new economic policy liberalization की स्टार्ट होती है, उस समय से यूनाइटेड स्टेट्स के साथ रिलेशंस में कुछ सुधार आता है. इंडिया स्टार्टेड कोऑपरेटिंग इन वेरियस फील्ड्स विद यूनाइटेड स्टेट्स. इन पोस्ट कोल्ड वॉर एरा इंडो यूएस बायलैटरल रिलेशंस हैव डेवलप्ड एंड ग्लोबल स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप वाज साइंड एंड कॉम्प्रिहेंसिव ग्लोबल स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट वाज साइंड व्हेन Donald Trump visited India in February 2020. February 2020 day, Donald Trump they visit the time they which comprehensive global strategic partnership agreement sign hunda hai, and there were many starting from 1991 various presidents from United States they have visited. If we see 2015, Barack Obama, he visited India as a chief guest for the Republic Day parade. Republic Day parade mein India aur India mein Barack Obama visit karte hain aur Republic Day parade ke chief guest bhi bante hain. Now what were the main reasons behind the cooperation between India and United States? You know that both the countries are the biggest democracy in the world. Economically, both are well off, and that's why they are. India is imperative towards United States. India is a big market for US. US they products le India ek bahut badi market hai, and on the other side, India is earning a lot through the trade with the United States. Wahi United States jo ki kafi pehle anaj export karne ke liye India par kai sari कंडीशंस लगाता था, आज इंडिया का एक अच्छा दोस्त बनकर हमारे सामने आए हैं. इंटरनेशनल लेवल की बात करें, इंटरनेशनल
डिस्प्यूट्स में इंटरनेशनल लेवल पर आज देयर इज नो परमानेंट एनिमी एंड देयर इज नो परमानेंट फ्रेंड ऑफ वन्स नेशन, ऑल इज वर्क ऑफ द इंटरेस्ट. आज की डेट में जो एक देश के इंटरेस्ट काम करते हैं उन्हीं इंटरेस्ट के ऊपर एक देश अपना सारा का सारा रिलेशंस बेस करता है. सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम में यूनाइटेड स्टेट्स के एनिमीज थे जर्मनी और जापान, बट आज की डेट में ये तीनों अच्छे फ्रेंड्स के रूप में काम कर रहे हैं. सो ये दोनों कंट्रीज ने दे हैव स्ट्रक्चर्ड डायलॉग्स, मैनी डायलॉग्स ओवर किस तरह के रिलेशंस ईस्ट एशिया में, सेंट्रल एशिया में, वेस्ट एशिया में, अफ्रीका और इंडियन ओशन रीजन में जितने भी कंट्रीज हैं उनके बारे में दोनों नेशंस ने काफ़ी ज़्यादा दे हैव स्ट्रक्चर्ड, दे हैव नेगोशिएटेड एंड दे हैव स्ट्रक्चर्ड डायलॉग्स दैट कवर्ड वेरियस नेशंस ऑफ एशिया एंड अफ्रीका. रिलेशंस इन पोस्ट कोल्ड वॉर एरा में देयर इज सिविल न्यूक्लियर कोऑपरेशन एग्रीमेंट वाज साइंड इन अक्टूबर 2008 एंड आफ्टर दैट दिस हैज बिकम द मेन एग्रीमेंट वाज साइंड आफ्टर द अटैक ऑफ 9/11. 2001 में जितने भी अटैक हुए थे 9/11 में, उसके बाद से न्यूक्लियर कोऑपरेशन दोनों देशों में बड़ी है और न्यूक्लियर कोऑपरेशन का एक एग्रीमेंट आल्सो इट वाज साइंड इन 2008 एंड अंडर दैट इंडिया हैज एक्सटेंडेड सपोर्ट फॉर इंडियाज एंट्री टू एनएसजी. एनएसजी स्टैंड्स फॉर न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप. एनएसजी के लिए एक कंडीशन रखी गई है कि वही देश इसका मेंबर बन सकता है जो कि न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन ट्रीटी एनपीटी का मेंबर हो, बट इंडिया एनपीटी का मेंबर नहीं भी है, बट इंडिया को एनएससी में ज्वाइनिंग की एंट्री मिल चुकी है. एंड देयर आर डिफेंस रिलेशनशिप बिटवीन दीज टू कंट्रीज. यूएस स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप है, डिफेंस ट्रेड है, अलग अलग तरह पे मिलिट्री एक्सरसाइजेस दोनों देश मिलकर चलाते हैं, मैरीटाइम सिक्योरिटी में भी कोऑपरेट करते हैं. एंड वर्थ ऑफ रुपीज यूनाइटेड स्टेट्स हैज क्रॉस्ड 13 US billion इन द डिफेंस एक्विजिशन. डिफेंस पर भी दोनों के जो कोऑपरेशन से जो प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं उनमें 13 US billion का अनुमान लगाया जा रहा है. इसके अलावा काफ़ी सारे एग्रीमेंट्स भी साइंड हो चुके हैं. द फर्स्ट वन इज यू हैव टू लर्न बाय हार्ट जेंडर सिक्योरिटी ऑफ मिलिट्री इंफॉर्मेशन एग्रीमेंट, लॉजिस्टिक एक्सचेंज मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट लेमोआ एंड कम्युनिकेशन कंपैटिबिलिटी एंड सिक्योरिटी एग्रीमेंट कॉमकासा. ऑल दीज एग्रीमेंट्स हैव मेड इंडिया अ मेजर डिफेंस पार्टनर ऑफ अमेरिका. अमेरिका का एक मेजर डिफेंस पार्टनर इंडिया बन चुका है. And from the modest 5.6 billion in 1991, जो जेड़ा दोनों देशों का bilateral trade है, it has increased up to 105 billion US dollar in 2018. And there is a aim of reaching 500 billion US dollar by the next 15 years. US is the fifth largest source of FDI, foreign direct investment, जो है उसके बारे में, उसमें इंडिया इज फिफ्थ US is the fifth largest source of foreign direct investment in India in 2019-20. कई ऐसे agreements भी साइन किए गए हैं जो energy, education, space, science और technology के field में दोनों देशों में cooperation को बढ़ावा दें. And about 3.5 million plus strong Indian American community is a part of important ethnic group in US. United States ke agar professionals ki baat kare, politicians, actors, business entrepreneurs, educationalists, usme majority 3.5 million plus people are from Indian origin. You must have heard about Bobby Jindal, one of the politician and a famous politician in US politics. So all these there is, we call that Indian diaspora, and the brain drain which has gone to America, that Indian diaspora is influencing a very important role in the
country of United States. But there are certain irritants between India and United States. CATSA, it was counter America's adversaries through Sanction Act. ये वो agreement था जो कि United States द्वारा रशिया के मुकाबले खड़ा किया गया कि अगर कोई भी ट्रेड रिलेशंस बनाएगा रशिया ईरान और नॉर्थ कोरिया के साथ तो ऐसी कंडीशन में यूनाइटेड स्टेट्स उन पर सैंक्शन लगाएगा. इंडिया वाज हैविंग गुड रिलेशंस विद रशिया. उनकी डील जो है टॉकिंग चल रही थी S-400 पर जो एक डिफेंस सिस्टम का डील थी और इस समय काट्सा एग्रीमेंट लॉन्च किया गया यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा लेकिन इंडिया ने अपनी टॉक पीछे नहीं हटाई एंड इट हैज़ कोऑपरेटेड ऑन द डील ऑफ S-400. सेम वे ईरान के साथ जो सैंक्शन लगाने की बात यूनाइटेड स्टेट्स ने कही है ईरान इट इज़ वन ऑफ द इम्पोर्टेंट ऑयल इम्पोर्टर टू इंडिया एंड चावर पोर्ट डेवलपमेंट जो है उसको तो रोक लगा दी गई है. सो जो रेस्ट्रिक्शंस जो सैंक्शंस यूनाइटेड स्टेट्स द्वारा लगाई गई हैं उनके लगाने के बावजूद भी इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा कोऑपरेशन रशिया और ईरान और नॉर्थ कोरिया के साथ दिखाई है. तो ये इरिटेंट्स हैं, कुछ ऐसे मतभेद हैं जो कि इंडिया और यूनाइटेड स्टेट्स के साथ हैं. ट्रेड डेफिसिट, US कॉल्ड इंडिया किंग ऑफ टैरिफ. बात कुछ ऐसी हुई कि यूनाइटेड स्टेट्स इंक्रीज ट्रेड टैरिफ्स ऑन अमोनिया एंड आयरन. जब यूनाइटेड स्टेट्स ने कुछ आइटम्स पर टैरिफ बढ़ा दिया तो इंडिया ने भी करीब 29 आर्टिकल्स पर टैरिफ को इंक्रीज कर दिया एंड बाय डोनाल्ड ट्रंप ओनली इंडिया वाज कॉल्ड किंग ऑफ टैरिफ. सो इस तरह इन दोनों में ट्रेड डेफिसिट में भी काफ़ी ज़्यादा मतभेद है, ट्रेड डिस्प्यूट्स में भी मतभेद दिखाई देते हैं. वीज़ा रेस्ट्रिक्शंस, H-1B एंड H-4 वीज़ा जो कि इंडियन कम्युनिटी इंडियन नेशनल्स वहाँ पर रह रहे हैं उन पर कई तरह की रेस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं और H-1B पर रेस्ट्रिक्शंस लगाने की बात कही जा रही है और H-4 को बिल्कुल ही ख़त्म करने की बात यूनाइटेड स्टेट्स कह रहा है. बट दिस इज़ अगेंस्ट द इंडियन नेशनल्स हु आर लिविंग इन अमेरिका एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज़ अफगान पॉलिसी एंड द टेररिज्म ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान प्रमोटेड टेररिज्म पर यूनाइटेड स्टेट्स एकदम चुप्पी साधे हुआ है, इट इज़ साइलेंट. एंड अफगान पॉलिसी में इंडिया चाहता है कि क्योंकि 2020 में डोनाल्ड ट्रंप ने एग्रीमेंट साइन किया तालिबान के साथ कि वहाँ पर तालिबान गवर्नमेंट को लेजिटिमाइज किया जाएगा, वहाँ पर तालिबान की गवर्नमेंट बनाई जाएगी और इसके बदले में यूनाइटेड स्टेट्स अपनी सारी आर्मी को May 2021 तक ऑल द फोर्सेस विल बी विथड्रॉन फ्रॉम अफगानिस्तान. बट इस कंडीशन में इंडिया इज़ अपोजिंग दिस. इंडिया इज़ हैविंग अ व्यू कि अगर अफगानिस्तान में कोई गवर्नमेंट बनती है देयर शुड बी ऑफ लोकल नेटिव पीपल, जो वहाँ के रहने वाले अफगान लोग हैं उनकी गवर्नमेंट बने क्योंकि जो तालिबान हैं दे आर सपोर्टेड बाय पाकिस्तान इन अफगानिस्तान. और दूसरी तरफ यूनाइटेड स्टेट्स भी तालिबान गवर्नमेंट को, तालिबान जो कि एक वहाँ के टेररिस्ट एक्टिविटीज़ करने वाले ग्रुप हैं, उन तालिबान का रूल को लेजिटिमाइज करता है, उसको सैंक्शन उसको ओके करता है यूनाइटेड स्टेट्स. लेकिन इंडिया मानता है कि अफगानिस्तान में अगर गवर्नमेंट बनती है तो लोकल नेटिव पीपल के द्वारा ही बनी जानी चाहिए. सो फ्रॉम द वेरी बिगनिंग वी हैव सीन दैट द रिलेशंस हैव बीन चेंज्ड आफ्टर 1991. प्रेसिडेंट्स हैव विजिटेड, अमेरिकाज प्रेसिडेंट हैव विजिटेड इंडिया एंड देयर आर मैनी सेंसेस ऑफ मैनी फील्ड्स इन विच बोथ द नेशंस हैव कोऑपरेटेड बट देयर आर सर्टेन इरिटेंट्स ऑल्सो बिटवीन दीज टू कंट्रीज एंड दैट्स With this, I end with this Indo-US relations. Stay at your houses and stay safe. Thank you.